मोहतरम हज़रात, उलमा इकराम और असहाब अहले खैर, आप हज़रात को मुतवज्जे करने के लिए ये देखें, हमारे कोट मिठन के बिल्कुल करीब मौज़ा शाहपुर है। वहाँ देखें लोग बग़ैर साए के धूप पर बैठे हुए हैं और उनके जानवर भी ऐसे, उनके पास खैमे नहीं हैं और वो अपने चारपाइयों के नीचे बैठे हुए हैं, ट्रालियों के नीचे बैठे हुए हैं। तमाम अहले खैर हज़रात से ये अपील है कि मुतवज्जे हों। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए।